इतना बड़ा जहाज, लेकिन ये आगे बढ़ता कैसे है? इंजन की पावर पीछे प्रोपेलर तक कैसे पहुंचती है? इसके पीछे होता है एक पावरफुल सिस्टम जिसे कहते हैं शाफ्ट। शाफ्ट एक लंबी हैवी स्टील रॉड होती है जो इंजन को प्रोपेलर से जोड़ती है। जब इंजन घूमता है तो शाफ्ट भी घूमती है और वही रोटेशन प्रोपेलर तक जाती है। लेकिन इतनी बड़ी शाफ्ट को इंस्टॉल करना बहुत प्रिसाइज और कम्प्लेक्स प्रोसेस होता है। सबसे पहले शाफ्ट के अलग अलग सेक्शंस शिपयार्ड में तैयार किए जाते हैं। ये सेक्शंस बहुत हैवी होते हैं, कभी कभी कई टन्स के। फिर इन्हें केयरफुली शिप के अंदर लाया जाता है और लाइन में अरेंज किया जाता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप आता है अलाइनमेंट। शाफ्ट को बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में रखना पड़ता है, क्योंकि अगर थोड़ा भी मिसअलाइनमेंट हुआ तो वाइब्रेशन और डैमेज हो सकता है। इसके बाद बेरिंग्स लगाए जाते हैं जो शाफ्ट को सपोर्ट देते हैं और स्मूथ रोटेशन में मदद करते हैं। फिर शाफ्ट को इंजन और प्रोपेलर दोनों से कनेक्ट किया जाता है और पूरी सिस्टम को चेक किया जाता है। जब सब कुछ परफेक्टली अलाइन हो जाता है तो शाफ्ट रेडी हो जाती है काम के लिए। अब इंजन की पावर सीधे प्रोपेलर तक जाती है और जहाज स्मूथली पानी में आगे बढ़ता है। तो अगली बार जब आप कोई शिप देखें, याद रखिए उसकी ताकत सिर्फ इंजन में नहीं बल्कि शाफ्ट के परफेक्ट इंस्टॉलेशन में भी है।